आवाज़ नहीं। क्या आपके भी मोबाइल फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहे हैं, ना के बराबर आ रहे हैं? आप आ भी रहे हैं तो गैस बहुत कम आवाज़ आ रहे हैं। क्या रीज़न है? अगर आपके फ़ोन में ना के बराबर आवाज़ आ रहे हैं तो आज की इस वीडियो में उसको सॉल्यूशन करके बताएंगे, सही करके बताएंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आपके फ़ोन में जो भी है वो सही सही हो जाएंगे। 2-3 तरीका बताने वाला हूँ, वैसे 2-3 तरीका करने के बाद आपका मोबाइल फ़ोन सही हो जाएगा, देन उसके बाद आवाज़ आने लगेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गैस सेटिंग में कुछ छेड़छाड़ की वजह से ऐसा कुछ हो जाता है, तो सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग ओपन कर लीजिए। सेटिंग ओपन करने के बाद गैस यहाँ पे मैं 2-3 तरीका बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले तरीका यहाँ पे आप क्या कीजिए, आप साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन यहाँ पे ढूंढ सकते हैं। ठीक है, साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन यहाँ पे जैसे मिले उस पर क्लिक कीजिए दोस्तों। और गैस आपको ये जो है ये तीनों ऑप्शन, ये जो पूरा अनेबल है स्टेप से, ये कुछ इस स्टेप से डिसेबल होगा। ठीक है, पूरा ये ऑफ होगा, तो इसको आपको पूरा फुल कर देना है। ठीक है, जो भी यहाँ पे ऑफ होगा ना उसको आपको फुल कर देना है, ये सब कर लेना है। और इसको कर लेने के बाद गैस जो भी है उसका सोल्यूशन हो जाएगा। बट नहीं होगा तो 2-3 तरीका वैसे और बताने वाला हूँ, मैं बता रहा हूँ। देखिए गैस, अगर आपको ये सब कर लेते हैं तो ऊपर में एक ऑप्शन मिलता है साइलेंट मोड का। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं साइलेंट मोड। ये सब तीनों ऑप्शन में कोई भी ऑप्शन ऑन नहीं होना चाहिए। हालांकि जब भी ऑन है तो इसको आप ऑफ कर दीजिए। ये हो गया ये प्रोसेस। अगर आपको यहाँ पे नहीं मिलता है, सेटिंग में ये सब ऑप्शन नहीं मिलता है दोस्तों, तो मैं आपको क्या बताऊँ गैस, आपका जो यहाँ से आप नेट ऑन करते हो, जहाँ से डाटा वगैरह खोलते हो, वहीं पे एक रिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा या फिर साइलेंट मोड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसको आप ऑन ऑफ कर सकते हो, यहाँ से भी कंट्रोल होता है। सो गैस अब चलिए दूसरा प्रोसेस की ओर चलते हैं, दूसरे ट्रिक की ओर। गैस यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा, यही मेन ट्रिक है। अब आपको क्या करना है गैस, सेटिंग में ही एक ऑप्शन ढूंढना है डोंट डिस्टर्ब मोड का। देख सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब, ये जो ऑप्शन मिल रहा है इस पर क्लिक कर सकते हैं। या फिर गैस डू नॉट डिस्टर्ब का मोड ऊपर में मिल सकता है, जहाँ से नेट वगैरह ऑन करते हैं, यहीं पे कहीं पे मिल जाएगा डू नॉट डिस्टर्ब मोड या फिर डोंट डिस्टर्ब मोड। आपको जहाँ पे मिले, सेटिंग में मिल रहा है या फिर ऊपर में मिल रहा है, वहाँ पे क्लिक कीजिए। देन दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे साफ साफ लिखा है अगर आपका ये ऑन रहेगा तो किसी का कॉल भी आएगा तो वो भी नहीं बजेगा, कुछ वीडियो सॉन्ग चलाओगे वो भी नहीं चलेगा, ये जब तक डोंट डिस्टर्ब मोड ऑन रहेगा। और जैसे ये ऑन रहेगा तो ऊपर में कुछ इस टाइप से चांद टाइप का लोगो बन जाता है, जहाँ से आप नेट वगैरह ऑन रखते हो ना, ओके वहीं पे बन जाता है। तो इसको आपको ऑफ रखना है अगर आपका ऑन है तो, ये एक बार ध्यान दे दीजिएगा। यही मेन ट्रिक है, मेरे में भी यही ऑन था, इसी कारण से गैस आवाज़ वगैरह कुछ नहीं आ रहा था। ये एक बार जरूर से कीजिए। ओके, एंड ये सब कर लेने के बाद गैस आपको ये सब कर लेने के बाद उसके आफ्टर आपको स्विच ऑफ करके ऑन कर लेना अपने फ़ोन को। ठीक है, स्विच ऑफ ऑन करने के बाद जो भी प्रॉब्लम होता है वो सही हो जाता है ऑटोमेटिक। और गैस मैं बता दूं, अगर आप हेडफोन ज़्यादातर यूज़ करते हो तो हेडफोन लगा के भी चेक कर सकते हो कि एक बार हेडफोन लगाना, म्यूजिक बजा के डायरेक्ट हेडफोन को निकाल देना, ये भी कर सकते हो। अगर आप ये सब कर ले तो फिर भी आपका सही नहीं होता है तो आपके किसी शॉप के पास जाना चाहिए, आपको सर्विस सेंटर विजिट करना चाहिए किसी मोबाइल की दुकान पर, वो सही कर देगा 100%। थैंक यू सो मच।